तो के फायदे की फ्रैक्चर ये दिखा है। चाल तरफ दिखा। हाँ रोटी का क्या सिस्टम है, बाहरों आने हो या कोई ठेकेदार ने तरफों, किस तरह है? भाई होटल पर जाने हैं, खाए हैं, पैसे देने हैं। वो सामने बाहर जड़ा होटल है इतना है ना सर? बाहर जाने से इधर शावर हो जाए। अच्छा अच्छा, अला इधर एक क्या सिस्टम है, ये मार्बल है ये लाने का क्या सिस्टम होना, दिहाड़ा है या ये ठेका भाई। ठीक है फिर? हाँ, फिटिंग के साथ। सही है। ये 40 रुपये फुट हो रहा है। शुक्र खबर का इसको ना लगेगा। अच्छा 40 रुपये फुट लाने ना खाली 6x6 ना 5x6 ना कमरा हुआ है, कितने फुट बनना है? 5x6 का कमरा नहीं, 5x6 का वाशरूम हो रहा है। नहीं 5x6 गज गज फुट 200 मीटर फुट कितना पड़ेगा सर? या मीटर 200? एक मिनट खोलो, 15 फुट 18 फुट 15x18 270 बनना है। 270 फुट। हाँ मार्बल का क्या रेट चलना पे? इसका मुख्य रेट मारना जो सबसे करसो ना उसके मुताबिक है। ऐजा चिट्टा मार्बल होना, ऐजा लगे जरा इसी का पॉलिश नहीं होया होना। ये लगे हुआ रहेगा जी हाँ 80 फुट 85 मिली जाना है। ठीक है। 200 कितना बनाया 200 फुट? 270 270 फुट। 80-85 रुपये नहीं 20 फुट लेना है फुट। सही है। ये महंगा है। टाइला को तो फिर भी बू वारे चाहे। हाँ टाइल हमारी टाइल बड़ी महंगी है। फर्क है तकरीबन ये पायदार भी उसकी ज़्यादा है। ज़्यादा उसमें फायदा है। 200 साल बाद जो मॉडिफिकेशन लाइक रहेगी ना फिर उससे अच्छा सही है। मुझे भाई जानी है कार इस्तेमाल करने यहाँ जी कराची मुझे भाई जानी है ना। हाँ बिल्कुल। पुराने बंदे पैसा तो बदलाने लायक ना है। आज झाड़ू 30-5 साल के बाद कौन संगीता झाड़ू मार के पटियों पे इशारे मारी लता उतू पैपा से जुड़ो रुमाल को रखो नहीं हां खला कर मारी मुड़ी रहे चली नाम तार बंद कर दी कुछ वो इधर से करना फिर उधर सीधी ड्रिल इधर करनी है
थोड़ी सी सीलिंग है ठीक है कोने पर ठीक है मेरी जो थोड़ा ड्रिल करी है सीलिंग ड्रिल करी है लगभग मान है ठीक है मारी और ऊपर थोड़ी उधर बड़ा करी होना है ऊपर मारी और मारी चेंजेबल वाली तो है ही नहीं अरे बड़े बच्चे बस अच्छा मोहतरमा तुम्हारा यार थोड़ा घंटा पूरा नहीं हुआ हाँ करी हुआ क्या कर सकते चाबी से क्या ब्रो है रह गया वो मसला नहीं है लेकिन मैं भी जोड़ेगा ये ना पे आगे उसमें जगह है ना जगह है अच्छा ही यहाँ पे सब ओके कोई सोच लो कि मैं तो यार जी शायद आप पैप बाद तुम आप पट के ला देवांगे नहीं पट्टा ना कोई नहीं वाला बात पट्टा तो अच्छा इसी लाइट का डिजाइन कुछ कर सीधा वो पट देगा इसी लाइट ने डिजाइन किया है इस कोई पता नहीं बदली उसे ड्राइंग खाली खाली रूफ फ्लैट इथे ड्राइंग पर ते कुछ है ही कोई नहीं ना सब अल्लाह ने आसरे एंजॉय इन्हें डडियाल दी नक्शादारी बनवाया यार रियल तो ड्रीम मेकर आने ग्रेट ग्रेट फिर सर थम्स अप बहुत अच्छी है कोई कैमरे नहीं बात चार्जर नहीं तो वक्त उठा प्रेजेंटेशन की था कोई वाला ना होता है अच्छा ये माड़े साहब भी तो ये ठेकेदार नहीं मार रहा था मकान बनता मैं एक और संपर्क पर बोला था इतना टाइल लक्षी नहीं इतना टाइल लक्षी तो पाइप पाओ ठीक है वो पाइप तो बगैर भी है सारा कानून चली मारी का वैसे चेंजेबल वाली तार था ही नहीं है कुदरती पे टीम किन्ने बनी थी सीलिंग को लगा सीलिंग को थला करेंगे दोबारा बनाएंगे उधर लाइए मैं सिर्फ दो गाने ही चार गाने दो दो बना के ये गाने को तुसी कैसे छाती पे अगर आप कर दो हाले प्राप्त करना चाहते हैं नाल ही डीपी कनेक्शन और कुछ लोग है इसमें अगर करिए ना जो ये इस डीपी की चरिए को लानी करनी फिर इस डीपी ऊपर खड़ी फिर बेहतर करिए जिम्मे बनाई जा सकते है उठे नाल नाल करना वाला इजी जेड़ा मर्जी है इजी कोई भी नहीं सारा हुआ जी पर एक करो अपना वो के ला खाने लाओ पे असाना और भी मामला तो मतलब मैंने सेना टकरा के 10 सबर करो आदि जी साढ़े वाली पार्टी लेकिन मैं जो रखा है हां मेरे कमरे हाले भी है छोटे ले काम नहीं कर कसी हां सेना में चल रहा है मारे नहीं लाते कितना को एक नहीं काफी लाभ वो सी को एक नहीं होगा वो तो टूट ही जाता तो निकलना है वो टूट ही जाता वो पता नहीं मासो लगी अच्छा ये चार दिन फिर एक बाईपास में से पेंडिंग छोड़ी खुशी और पूरा कैमरा स्वाप करो बिल नहीं हो जाती फिर उसके बाद इसना कर ठीक है मानी तुसा गाना चढ़ी इसके छड़ा थला हमने बाहर कढ़ाने से क्या बेनिफिट है बेनिफिट उसी की जगह की कोई बेनिफिट नहीं होना सीट में अच्छा सर बेनिफिट है ना इतना बेनिफिट है ना इतना बेनिफिट नहीं है तो अगर पौड़ी छड़ी पैसी ना पानी नहीं वाटर IP68 होना है IP68 होना है हमारे हिसाब से मानो तो ऐसा ये महफूज है दफूजी तकना साहब तक नहीं एक पूरा है
तो सर इसकी इधर मोटरसाइकिल इधर वैसे भी ये नहीं कम करना ना ये इथों भी मुड़ी जैसी जिथा माड़ी जगह है ना इथों भी मुड़ सी जिथा जिथा चुराने उथा ला रहे हैं छोड़ इथों भी मुड़ सी लेकिन इतना महफूज है उसने नहीं समझे आप पोड़ सीढ़ी चढ़ी दे तक ना पॉइंट नजर ऐसे जिसा तो सपोज तो फिर सीढ़ी ना क्या होसी सर जे चढ़सी तो सीढ़ी ना क्या होसी सीढ़ी चले लेकिन से सीढ़ी महफूज नहीं ना अच्छा खाली है डेंजरस है ऊपर जा मुंह सीधा कर हाँ और ऊपर और उठूं हथ रख से उठा अंदाजा ला अगे टाप ते ला के तारी बुरी लगने वाली गल है वैसे जगह सेम ही है चाई मारो टाई मारो बाहर कर सो तभी वो नुकर नहीं क्लियर होने समझे ना जी एड़ी बुझना इतना आनो पा दुई आनो तो इतना ड्रिलिंग करी तो दसो किसा कर जी लाओ लाओ मैं ऊपर तक ये लंबा तो साइड काम होता ही था और ये वेब भी तुसी खुदाई कर बैठी ये उठे दो तारा ओए जनाब पहुंच गया फालतू दे इधर भाई जो ही बड़ा करो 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 शाबाश ए इमरान बाहर करना है थोड़ी भाई बात सारे सेटअप बाहर करवाइए थोड़ी ओए स्टैंड ले चलो बाहर यार बाहर गांव में सीढ़ी चाल है हां रास्ता के मैं हूं पीछे के हैं आज स्टैंड जो आ गया यार इसके सर तो लेवल है पैप चा के अंदर कर है पैप नहीं पे तो मसला है स्टैंड जो है तो आप थोड़ा यार दे दे कोई टेंशन नहीं हैं पूरी जो है डबल कम करने के लिए जी के नाम है आलू सा उसका फायदा है ले ला स्टैंड है दूसरा ले स्टैंड मेनू दे दे नूरा अब दूसरा फंस के मामलात दोस्ता बहुत सारे छोटे जगह का इस तरह पैप पे नहीं बीटी तरह नहीं अगर घर की बात बहुत ज़्यादा है पैप जोर आना है पैप उड़ जाना चले कोई रखना है कोई छोटा कोई डाल
छोड़ की तय करना भी पहले टू पैप अच्छे समझाई कोई अच्छे समझाई अच्छे नहीं करके एक नंबर अधिक पसंद है और छांडे उसको एक कर दे इथे इस नाल पहुंची जासू अच्छो तो पता लग सी ये तो लास्ट पर लगी और सा वो जरूरी है जगह एक है जिना पैप लगे इतने जगह पुत्र पहले खाली करो थले फिर उसके बाद पता लग सी भी की सोचे वाला है दूसरी सीढ़ी इतने है ना वो लेके आप थोड़े आज ये मामलात ज़रा सीरियस हैं ये ले नहीं थोड़ी हो है लेकिन दूसरी सीढ़ी है कोई हो जाता है मैं तो आपने कुछ हो रहा है वाली सारी सब चढ़ो कार से भी वाल करिए